गाइस अब हम करने वाले हैं सुपर कार वर्सेस इलेक्ट्रिक साइकिल। बट एक कंडीशन है कि मैं एक्सेलरेट नहीं करूँगा, ये गाड़ी अपने आप चलेगी और पीयूष एक्सेलरेट करेगा। देखते हैं इलेक्ट्रिक साइकिल जीतती है या सुपर कार जीतती है। ठीक है, वैसे ही बिना एक्सेलरेट की भी काफ़ी तेज भागती है। मैं मतलब सिर्फ स्टीयरिंग कंट्रोल करूँगा, एक्सेलरेट नहीं करूँगा। तो मैं भी इसकी मोटर बंद कर देता हूँ। 3, 2, 1 गो। तो गाइस मैं एक्सेलरेट नहीं कर रहा, आगे निकल भाई, आगे वही आगे निकल गए भाई, साइकिल आगे निकल गई।